A very good morning to all of you. So today we are going to start with the very first topic of your syllabus, that is properties of solutions, suspensions and colloidal solutions. I'm sure you must have heard about these terms before. In chemistry, you have read all these terms. So, today we will discuss about these terms. Okay? The first of all, the term is solution. What is solution? Mixture of solute plus solvent is called as solution. What is solute? Which is present in low amount. What is solvent? Which is present in high amount. Okay? So what is a solution? It is a mixture of solute and solvent. Is called as solution. Next is solution bhi jo hunde hai. Kai types se hunde hai. First of all, jo solution hunde hai, that is true solution. True solution ki hunde hai? It is a homogeneous mixture. This homogeneous mixture and stable. It is homogeneous mixture and stable in nature. It is made up of two or more chemical substances. ठीक है? तो आप ये कह सकते हैं? What is a true solution? It is a homogeneous mixture of two or more chemical substances and it is stable in nature. That substance is called as true solution. Why it is called as a true solution? Because it is made up of two molecular species, but these species are homogeneous in nature. Homogeneous in nature matlab ki hunda ki jo solute hai, that is evenly distributed throughout the solvent. We can't separate them. Theek hai? Jime apa nimbu sugar plus water mix कर दिया तो की हो जाते हैं they become homogeneous mixture. जो तो अपन उन्हें दोनों dissolve कर देने आपस तक की होता है they can't be separated from each other. So these are called as homogeneous mixture. For example, sugar in water, salt in water, these all are examples of true solution. Then है properties of true solution. Properties of true solutions मतलब की है कि जो first property की है properties of true solution. इस जो solute particles होते हैं they are less than 0.001 micrometer in diameter. ठीक है? और जो सोल्यूट पार्टिकल है इन अ होमोजीनियस मिक्सचर और इन अ ट्रू सोल्यूशन, सोल्यूट पार्टिकल्स कैन नॉट बी सीन अंडर माइक्रोस्कोप और इवन अंडर इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप. ठीक है? वंस अ होमोजीनियस मिक्सचर इज फॉर्म्ड we can't see solute particles because they get dissolved in solvent. Next है, related to true solution, there is a term known as saturated solution. Saturated solution, saturation क्यों होता है? एक particular point आ जाना in which we can't add a solute into a solvent. मतलब की है when we add a solute to a solvent there is a particular point, ek particular point aa janda hai jadon apan jinna marzi solute add kari jaiye, but ki hunda hai eh solvent ch mix hona band ho janda. That solution is called as saturated solution, which has become neutral, which has become saturated, which has reached at its saturated point, that we can't further add anything in it. Okay, that solution is called as saturated solution. Next hai jo solution hunda hai,
ठीक है। एवरी सोल्यूशन हैज अ कंसनट्रेशन। कंसनट्रेशन की हुंदा है, सोल्यूशन की कोर टाइप है, दैट इज स्टैंडर्ड सोल्यूशन। वाई वी आर यूजिंग दिस टर्म स्टैंडर्ड? स्टैंडर्ड मीन्स वी हैव सेटअप सम स्टैंडर्ड फॉर द सोल्यूशन। स्टैंडर्ड मीन्स कि देयर मतलब वेट जो हुंदा है मेंशन हुंदा है। जिवें मैं कहां कि 10 ग्राम शुगर इज एडेड इनटू 90 ml ऑफ वाटर, देन एक ये एक स्टैंडर्ड सोल्यूशन है, क्योंकि ये मेजरमेंट्स अपन नूं पता है। जिस सोल्यूशन दी मेजरमेंट्स नहीं पता, जिवें आपां एवें रैंडमली थोड़ी जी शुगर वाटर च ऐड करती, दैट इज जस्ट कॉल्ड अ सोल्यूशन। बट आपां जदों मेजरमेंट करके, प्रोपर मेजर करके शुगर ऐड कर रहे हैं, प्रोपर मेजर करके वाटर ऐड कर रहे हैं, दैट सोल्यूशन इज कॉल्ड अ स्टैंडर्ड सोल्यूशन। जिवें तुसीं लैब च यूज करते हो, केमिस्ट्री लैब च जो आपां सोल्यूशनस बनाने हैं, मोलीकुलर वेट चैक करते हैं, वॉल्यूम चैक करते हैं, वेट वाटर वेट चैक करते हैं, उस तो बाद दोनों का सोल्यूशन बनाने हैं, दैट काइंड ऑफ सोल्यूशन इज कॉल्ड एज स्टैंडर्ड सोल्यूशन। ठीक है, हुण जो स्टैंडर्ड सोल्यूशन है, अकॉर्डिंग टू दिस स्टैंडर्ड सोल्यूशन देयर आर टाइप्स ऑफ सोल्यूशनस। किन्ने तरह के स्टैंडर्ड सोल्यूशनस होंदे हैं? दे हैव डिफरेंट टाइप्स। फर्स्ट है मोलर सोल्यूशन, जिवें तुसीं केमिस्ट्री च यूज करते हो मोलैरिटी, मोलैलिटी, नॉर्मैलिटी, तां अगर तुसीं मोलैरिटी यूज करके सोल्यूशन बनाने हो, दैट इज कॉल्ड एज मोलर सोल्यूशन। अगर मोलैलिटी यूज करके सोल्यूशन बनाया, दैट इज कॉल्ड एज मोलैलिटी, मोलल सोल्यूशन। और अगर नॉर्मैलिटी यूज कर रहे हो, दैन इट इज कॉल्ड एज नॉर्मल सोल्यूशन। अकॉर्डिंग टू दैट स्टैंडर्ड सोल्यूशन इज ऑफ फॉलोइंग टाइप। फर्स्ट टाइप इज मोलर सोल्यूशन। मोलर सोल्यूशन की हुंदा है? मोलर सोल्यूशन इज डिफाइंड एज ग्राम मोलिकुलर वेट ऑफ सोल्यूट डिसॉल्व्ड इन सॉल्वेंट टू मेक फाइनल वॉल्यूम, टू मेक फाइनल वॉल्यूम ऑफ 1000 ml। इहदा मतलब की है, सपोज कि आपां 10 ग्राम सोल्यूट रह रहे हैं, ठीक है, तो अपन की है 990 ml ऑफ वाटर लेना पड़ेगा। 990 ml क्यों? दोनों का टोटल तां की होवे 1000 ml होवे, यानी टोटल फाइनल जो सोल्यूशन अपने कोल मिल रहा है वो 1 liter ही बनना चाहिए, 1 liter तो ज्यादा नहीं बनना चाहिए, दैट सोल्यूशन इज कॉल्ड एज मोलर सोल्यूशन। नेक्स्ट सोल्यूशन है मोलल सोल्यूशन। नेक्स्ट सोल्यूशन इज मोलल सोल्यूशन, इट इज रिलेटेड टू मोलैलिटी। मोलल सोल्यूशन की हुंदा है? सेम ही है, ग्राम मोलिकुलर वेट ऑफ सोल्यूट, ग्राम मोलिकुलर वेट ऑफ सोल्यूट डिसॉल्व्ड इन 1000 ग्राम ऑफ सॉल्वेंट। उनकी समझ आ रहा है? ग्राम मोलिकुलर वेट ऑफ सोल्यूट भी है प्लस 1000 ग्राम ऑफ सॉल्वेंट भी है। इट मीन्स द टोटल वॉल्यूम और फाइनल वॉल्यूम कैन एक्सीड 1 liter। ऑब्वियसली इंक्रीज करेगा, क्योंकि 1000 ml ऑफ तो सॉल्वेंट ही यूज कर लिया, या 1000 ग्राम ऑफ सॉल्वेंट ही यूज कर रहा, प्लस सोल्यूट भी एड करना है, इट विल डेफिनेटली एक्सीड 1 liter। That type of solution is called as molar. समझ आ गया डिफरेंस? मोलर सोल्यूशन की हुंदा है? मोलर, मोलर सोल्यूशन की हुंदा है कि जो फाइनल वॉल्यूम है दैट बिकम्स 1 liter, और जो मोलल सोल्यूशन हुंदा है इट कैन एक्सीड 1 liter। ओके, देन नेक्स्ट सोल्यूशन जो हुंदा दैट इज नॉर्मल सोल्यूशन। नेक्स्ट सोल्यूशन इज नॉर्मल सोल्यूशन। What is a normal solution? It contains 1 mole of solute or 1 mole of dissolved substance, 1 mole of dissolved substance divided by number of replaceable hydrogen atoms. This is in the 1 mole of dissolved substance, yani 1 mole of dissolved solute is divided by number of
replaceable hydrogen atoms is called as normal solution. Replaceable hydrogen atoms per liter of solution भी लिखना है, ठीक है. नेक्स्ट जो है परसेंट सॉल्यूशन, एज द नेम इंडिकेट्स इट, परसेंट मींस रिलेटेड टू 100, मतलब जो इस जो फाइनल वॉल्यूम बनेगा दैट विल बी बिकम 100 मिलीलीटर. जो परसेंट सॉल्यूशन है दो तरह होता है, फर्स्ट है वॉल्यूम बाय वॉल्यूम क्यों यूज कर रहे हैं, इस क्यों होता है 1 मिलीलीटर ऑफ पर्टिकुलर लिक्विड, 1 मिलीलीटर ऑफ पर्टिकुलर लिक्विड डिसॉल्व्ड इन अनदर लिक्विड, सॉरी बाय नहीं आएगा, डिसॉल्व्ड इन अनदर लिक्विड, मतलब की है 1 मिलीलीटर प्लस 99 ml अनदर लिक्विड टू मेक द वॉल्यूम 100 ml, ठीक है. इस की है परसेंट सॉल्यूशन वॉल्यूम बाय वॉल्यूम क्यों यूज कर रहे हैं आप, क्योंकि बोथ आर लिक्विड, जो कट अमाउंट ले रहे हैं दैट इज ऑल्सो अ लिक्विड, और जिस लिक्विड डिजोल्व कर रहे हैं दैट इज ऑल्सो अ लिक्विड, टोटल वॉल्यूम की बनता है 100 ml बनता है. नेक्स्ट जो परसेंट सॉल्यूशन की टाइप है दैट इज वेट बाय वॉल्यूम, इतने की यूज कर रहे सी वॉल्यूम बाय वॉल्यूम, इतने की है वेट बाय वॉल्यूम, यानी इस की होगा 1 ग्राम ऑफ सब्सटेंस डिसॉल्व्ड इन 99 ml ऑफ वाटर टू मेक टोटल वॉल्यूम 100 ml. इस जस्ट की यूज कर रहे हैं 1 ग्राम यूज कर रहे हैं, यानी सब्सटेंस की है सॉलिड है. इतने वॉल्यूम बाय वॉल्यूम क्यों यूज कर रहे हैं, क्योंकि जो सब्सटेंस थी वो की सी लिक्विड सी, ता करके आप की क्या वॉल्यूम बाय वॉल्यूम, और इतने की कह रहे हैं आप वेट बाय वॉल्यूम, क्योंकि आप वेइंग कर रहे हैं सॉलिड सब्सटेंस ले रहे हैं, क्लियर. देन नेक्स्ट जो डेफिनेशन है दैट इज ppm सॉल्यूशन. ppm क्या होता है, पार्ट्स पर मिलियन सॉल्यूशन, पार्ट्स पर मिलियन सॉल्यूशन. इसके अंदर 1 ग्राम ऑफ अ सब्सटेंस डिसॉल्व्ड इन वाटर इन सच अ वे दैट इट्स वॉल्यूम इज रेज्ड टू 1 लीटर. मतलब 1 ग्राम सबस्टांस नू वाटर च इस तरह मिक्स किया जाता है कि जो वॉल्यूम होता है वो 1 लीटर बन जाता है अल्टीमेटली. इट इज ऑल्सो नोन एज पार्ट्स पर मिलियन सोल्यूशन ऑफ द सबस्टेंस, मतलब की है कि मिलियन द पार्ट्स पर मिलियन है सबस्टेंस, सोल्यूट जो है सॉल्वेंट द पार्ट्स पर मिलियन है. ओके, ये हो गया सोल्यूशन. नेक्स्ट जो टॉपिक शुरू होता है सॉल्यूशंस तो अलग.